अरे अरे, माइक्रोवेव में एल्युमिनियम की टिन नहीं यूज करते हैं। अच्छा, ऐसा क्या आपको भी यही कंफ्यूजन है? तो आइए देखें माइक्रोवेव में बेकिंग करते वक्त कन्वेक्शन मोड पे आप कौन कौन से यूटेंसिल्स यूज कर सकते हैं। यूजुअली माइक्रोवेव में माइक्रो पावर मोड पर फूड रीहीटिंग करते वक्त आप सिर्फ माइक्रोवेव सेफ प्लास्टिक बोल्स और ग्लासवेयर यूज करते हैं, बट जैसे ही आप अपने माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड लगाते हैं इट टर्न्स इनटू एन ओवन। और अब आप बेकिंग करने के लिए नंबर 1 एल्यूमिनियम टिन्स, नंबर 2 सिलिकॉन मोल्ड्स, number 3 borosill glasswares, number 4 carbon steel molds with non-stick Teflon coating, last but not the least number 5 is bake and serve paper liners। ये सारी utensils आप सिर्फ माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर ही नहीं बल्कि OTG में भी यूज कर सकते हैं। If you found this informative, don't forget to follow us for